वैसे तो दुनिया का हर एक पंछी अपने बच्चों के लिए घर बनाता है, लेकिन ये एक ऐसा जोड़ा है जो अंडे को ऐवे ही किसी पेड़ की टहनी पर छोड़ देता है। दरअसल ये है व्हाइट टर्न चिड़िया, जो कभी भी अपने बच्चों के लिए घोंसला नहीं बनाती, बल्कि किसी पेड़ की टहनी पर ऐसे ही अंडा दे देती है, वो भी सिर्फ एक, जिस कारण कई बार नीचे गिरने से इनके अंडे की ऑमलेट बन जाती है। और जब ऐसा होता है तो ये जोड़ा रोने धोने में टाइम वेस्ट नहीं करता, बल्कि तुरंत नए अंडा मेकिंग प्रोसेस को चालू कर देता है और कुछ ही हफ्तों में इनका नया प्रोडक्ट भी लॉन्च हो जाता है, जिसकी फिर ये और अच्छे से देखभाल